Welcome to VLearn. This is session number 7 of Multimedia Computing. In this session, we are going to cover following topics. The main topic is Networks for Multimedia System, and its subtopics are Design Goals of Multimedia Systems, Network Characteristics Suitable for Multimedia Communication, Layers, Protocols, and Services. First of all, Design Goals of a Multimedia System. The important common design goals of any multimedia systems are, firstly, the system should have sufficient resources to support multimedia application. Secondly, the system should be able to use available resources efficiently. The system should be able to guarantee application QoS requirements. And lastly, the system should be scalable. ये तीनों आपके ऐसे goals हैं जो जब भी आप multimedia system design करते हैं तो आपको इनको कंसीडर करके अपने मल्टीमीडिया सिस्टम को डिज़ाइन करना होता है. वी डिस्कस वन ऑफ देम वन बाय वन. फर्स्ट ऑफ ऑल इज फर्स्ट पॉइंट, दैट इज द सिस्टम शुड हैव सफिशिएंट रिसोर्सेज टू सपोर्ट मल्टीमीडिया एप्लीकेशन. ईच सब सिस्टम शुड हैव सफिशिएंट टाइप्स एंड अमाउंट्स ऑफ रिसोर्सेज टू सपोर्ट मल्टीपल एप्लीकेशन साइमल्टेनियसली. एंड एंड सिस्टम शुड बी एबल टू प्रोसेस मल्टीपल एप्लीकेशन, नेटवर्क, सर्वर्स, स्टोरेज डिवाइसेज. Should be able to support a number of sessions of streams simultaneously. Multimedia में हम बहुत सारी streams को एक साथ use करते हैं, तो हमारे को वो ऐसी functionality provide करे कि multimedia system में जितने भी हम streams use कर रहे हैं सबको एक go में use कर सकें, manage कर सकें. उसके लिए sufficient resources होने चाहिए ताकि हम multimedia system को support कर सकें. Like this number must be high enough to make the operation of a system economically. हमें servers, networks, storage devices ये सब चाहिए होती हैं अगर हमें multimedia के अंदर work करना है efficiently. Secondly, whatever the resources we are using in a multimedia system are shared among many applications. They must be shared in an efficient way. Efficient way means हम maximum number of applications को use करें पर एक सर्टेन अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज के साथ. ये नहीं रिसोर्सेज आपके बहुत कम हैं और आपको उसके अकॉर्डिंग आउटपुट भी नहीं मिल रहा. आपके लिए सर्टेन अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज डिसाइडेड होते हैं, उसको यूज़ करके आप मैक्सिमम एप्लीकेशंस कैसे यूज़ कर सकते हैं, दैट विल बी योर गोल. सेकेंडली, इट इज़ अनडिजायरेबल आईडी द अवेलेबल रिसोर्सेज आर शेयर्ड बाय मैनी मल्टीमीडिया एप्लीकेशंस बट नो एप्लीकेशन गेट्स द रिक्वायर्ड सर्विस क्वालिटी. आप उसे एफिशेंटली बनाएं, रिसोर्सेज को यूज़ करके सबसे मेन आपके लिए यही है. ये नहीं कि आपने एप्लीकेशंस तो बहुत सारी उसको उन्हीं रिसोर्सेज के ऊपर रन करी हैं बट उसमें क्वालिटी सर्विस आपको नहीं मिल पा रही है. अ मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन आर्किटेक्चर शुड बी स्केलेबल एंड एक्सटेंसिबल टू मीट ग्रोथ इन यूज़र रिक्वायरमेंट्स एंड डिमांड्स. द मेन टर्म इज स्केलेबिलिटी. स्केलेबिलिटी मीन कहाँ तक और कितना आप उसको सिस्टम की एबिलिटी को यूज़ कर रहे हैं. लाइक इट्स रेफर्स टू द सिस्टम एबिलिटी टू अडेप्ट टू द चेंजेस इन द नंबर ऑफ यूजर्स टू बी सपोर्टेड, अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन टू बी स्टोर्ड एंड प्रोसेस्ड, एंड द सेम द जियोग्राफिकल एरिया टू बी कवर्ड बाय द नेटवर्क. दीज आर द क्राइटेरियाज विच वी कंसिडर इन स्केलेबिलिटी. हम अगर स्केलेबिलिटी को कंसिडर कर रहे हैं तो दैट मीन्स हमें अपने सिस्टम को इतना एबल बनाना है कि वो इन सब चेंजेस को अडेप्ट कर सके. Now, there are some network characteristics. First is, the network bandwidth should be sufficiently high to support many applications at the same time. Then, the network resources should be shared efficiently among applications so that as many as applications are possible are supported by just given number of resources. Then is your, the network should provide performance guarantees if required to application. Then the network should be scalable. And lastly, multicasting capability. The first characteristic is network speed or bandwidth. पहली characteristic का जो हमारा criteria है वो normally bandwidth या फिर network speed के ऊपर depend करता है. Like high bandwidth is the basic requirement for supporting multimedia communication. Without the sufficient bandwidth, the network is definitely unsuitable for multimedia communication as high bandwidth is the basic characteristics of multimedia application.
मल्टीमीडिया एप्लीकेशन में बैंडविड्थ अपना एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, और अगर हम सफिशेंट अमाउंट बैंडविड्थ की प्रोवाइड नहीं करते हैं तो नेटवर्क बिल्कुल अनसुटेबल हो जाता है आपकी किसी भी मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन के लिए। द स्पीड एट विच द डाटा बिट्स आर ट्रांसफर्ड और ट्रांसमिटेड ओवर डिफरेंट नेटवर्क एंड ट्रांसमिशन मीडिया आर मोर और लेस सिमिलर। चाहे आप ट्रांसमिशन मीडिया को यूज़ करें जो कि एक फिजिकल है, या फिर आपका जो नेटवर्क पे ट्रांसफ़र कर रहे हैं या किसी ट्रांसमिशन मीडिया पे ट्रांसफर यूज़ कर रहे हैं ट्रांसफ़र करने के लिए, तो मोर और लेस उसकी स्पीड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जो डाटा आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसकी स्पीड मोर और लेस सेम होती है। अब नेटवर्क स्पीड को आप डिटरमाइन कैसे करेंगे? नेटवर्क स्पीड इज़ डिटरमाइंड बाय द फिजिकल ट्रांसमिशन मीडियम यूज्ड, प्रोटोकॉल्स, डिस्टेंस बिटवीन द इंटरमीडिएट नोड्स एंड स्विचिंग स्पीड ऑफ इंटरमीडिएट नोड्स। ये कुछ ऐसे पैरामीटर्स हैं जिनके ऊपर आपकी नेटवर्क स्पीड डिपेंड करती है। आप फिजिकल मीडिया कौन सा यूज़ करें, प्रोटोकॉल कौन सा यूज़ कर रहे हैं, देन डिस्टेंस कितना है आपके इमीडिएट नोड में, इमीडिएट नोड मीन्स नोड आफ्टर नोड, एंड देन द स्विचिंग स्पीड ऑफ इंटरमीडिएट नोड्स अमंग ट्विस्टेड पेयर, कोएक्सियल केबल एंड ऑप्टिकल फाइबर्स। दीज थ्री आर योर मीडिया, ट्रांसमिशन मीडियम वी आर यूजिंग फॉर द सेम पर्पज। द ऑप्टिकल फाइबर ऑफर्स द हाइएस्ट ट्रांसमिशन बैंडविड्थ, और वी कैन से अ सिंगल ऑप्टिकल फाइबर कैन सपोर्ट ट्रांसमिशन ऑफ फ्यू टेट्रा बिट्स ऑफ इंफॉर्मेशन। Then, distinguish speed at two different points of a network. आप किस जगह पे और किस टाइम पे स्पीड्स को आपस में डिफर कर रहे हैं। सो हम जब डिफर करते हैं स्पीड्स को अलग अलग पॉइंट्स पे, तो हमारे लिए उसमें सबसे पहला पॉइंट होता है यूज़र एक्सेस पॉइंट। कौन से पॉइंट से यूज़र एक्सेस कर रहा है? द बैंडविड्थ एट विच एट दिस पॉइंट इज कॉल्ड यूज़र एक्सेस बैंडविड्थ। एंड विद कंप्रेशन ईच यूज़र नीड्स अ फ्यू Mbits, megabits per second to support multimedia application. For example, receiving and transmitting a high quality video channel, a number of audio channels and some other data at the same time requires a bandwidth of about 10 megabits per second for each user to access from the both direction. Not that for the information retrieval type applications, the outgoing channel bandwidth requires is very small, perhaps a few hundred kilobits per second is sufficient. Another important about network bandwidth is between network exchanges over long distance. जब आप long distance के अंदर भी communication कर रहे हैं तब भी आपकी network bandwidth से बहुत ज़्यादा effect पड़ता है आपके network exchange पे. The bandwidth is often called as aggregate bandwidth and should be at least a few hundred megabits per second to support a reasonable number of users and applications at the same time. Now, efficient sharing of network resources. ये आपका second characteristics criteria था. As each user requires a large number of bandwidths, network bandwidth is very valuable. Multimedia data are pricey, especially after compression. जब compression कर देते हैं हम अपने data को, means अपने data को compress कर देते हैं, तो multimedia का जो data है वो normally pricey हो जाता है, means उसकी quality degrade हो जाती है. Therefore, every user or each user deserve a bandwidth equal to its peak bitrate. Some bandwidth is wasted when the output bitrate is not at its highest. So there is, जब भी हम bandwidth को use कर रहे हैं तो हम ये consider करके चलते हैं कि हम उसकी peak value को use करें, means peak bitrate को use करें, ताकि हम उसे compress कर दें तो multimedia data की जो quality है उसके ऊपर ज़्यादा effect ना पड़े, हम easily उसे manage कर सकें। तो इस पर्पज़ के लिए हम स्टैटिस्टिकल मल्टीप्लेक्सिंग इसके प्रिंसिपल को यूज़ करते हैं, जो कि एक बेस्ट अप्रोच है आपकी अगर आपको एफिशिएंट शेयरिंग ऑफ नेटवर्क रिसोर्सेज के अंदर डीलिंग करनी है। अब ये स्टैटिकली मल्टीप्लेक्सिंग ये क्या है? ये इट्स जस्ट एन एप्लीकेशन विच कैन यूज एज मच एज बैंडविड्थ इट नीड्स सब्जेक्टेड टू इट्स मैक्सिमम वैल्यू। व्हेन द एप्लीकेशन इज नॉट यूजिंग सम और ऑल ऑफ इट्स मैक्सिमम बैंडविड्थ, अदर एप्लीकेशन कैन यूज इट द सेम। Circuit switching technology is not suitable for the same because it set up a circuit of fixed bandwidth between your source and the destination, even though the bandwidth may not be used fully. Like your synchronous time division multiplexing, that is STDM, it is just a packet switching network which is more suitable for efficient use of network resources. Network should provide performance guarantees. आप जो नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं अपने मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन के लिए उसको गारंटी करना चाहिए कि वो आपकी परफॉर्मेंस को डिग्रेड नहीं करेगा, मींस परफॉर्मेंस की गारंटी प्रोवाइड करे आपको।
तो देयर आर सम टेक्निक्स विच आर नीडेड टू यूज नेटवर्क रिसोर्सेज एफिशिएंटली एंड एट द सेम टाइम गारंटीज एप्लीकेशन परफॉर्मेंस. दिस इंक्लूड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रैफिक शुड बी डिटरमाइंड इन टर्म्स ऑफ पीक डाटा रेट, एवरेज डाटा रेट, बर्स्टिंग इंटरवल्स, डिले, डिले जिटर रिक्वायरमेंट्स. ये सब ऐसे पैरामीटर्स हैं जिनके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने कैरेक्टरिस्टिक्स जो डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रैफिक, ट्रैफिक मीन्स जो कम्युनिकेशन हो रहा है आपके मल्टी मीडिया डिवाइसेज के बीच में और जो डाटा एक साइड से दूसरी साइड ट्रैवल हो रहा है, दैट इज़ योर ट्रैफिक. द नेटवर्क यूजेज दिस इन्फॉर्मेशन टू डिसाइड वेदर टू एक्सेप्ट द कनेक्शन रिक्वेस्ट और टू रिजेक्ट द सेम. नेटवर्क एक्सेस टाइम शुड बी गारंटेड. कितनी देर में नेटवर्क आपके आपको एक्सेस प्रोवाइड करता है या आप नेटवर्क को एक्सेस कर सकते हैं, वो भी एक गारंटेड वे में होना चाहिए. एंड लास्टली नेटवर्क रिसोर्सेज, रिसोर्सेज इज इंक्लूड्स बैंडविड्थ एंड बफर क्यूज दैट शुड बी मैनेज एफिशिएंटली सो दैट एज मैनी एज एप्लीकेशंस आर पॉसिबल आर सपोर्टेड विद परफॉर्मेंस गारंटीज. दिस एरिया वी नॉर्मली कॉल इट एज नेटवर्क डायमेंशनिंग, दैट इज इट पर्टिकुलर स्टडीज हाउ मैनी कनेक्शन कैन बी सपोर्टेड गिवन अ सर्टेन अमाउंट ऑफ नेटवर्क रिसोर्सेज एंड द ट्रैफिक करेक्टरिस्टिक्स सो दैट द परफॉर्मेंस ऑफ ईच कनेक्शन इज गारंटीड. नेक्स्ट क्राइटेरिया इज योर नेटवर्क स्केलेबिलिटी. देर आर थ्री टाइप्स ऑफ स्केलेबिलिटी, डिस्टेंस, बैंडविड्थ एंड द नंबर ऑफ यूजर्स. सो इन टर्म्स ऑफ डिस्टेंस वी हैव लैंड, मैन एंड वैन. द सेम नेटवर्क आर्किटेक्चर एंड प्रोटोकॉल शुड बी एबल टू ऑपरेट ऑन ऑल ऑफ दीज. द इंटरकनेक्शन बिटवीन दीज नेटवर्क इज वेरी ईजी वेन आर्किटेक्चर एंड प्रोटोकॉल आर सेम. एंड द सेकेंड टाइप इज बैंडविड्थ. द नेटवर्क बैंडविड्थ शुड बी एबल टू ग्रो विद द ग्रोथ ऑफ यूजर्स बैंडविड्थ डिमांड्स विदाउट चेंजिंग द नेटवर्क प्रोटोकॉल. द नेटवर्क शुड बी एबल टू सपोर्ट अ लार्ज नंबर ऑफ यूजर्स एंड द अवेलेबल बैंडविड्थ टू ईच शुड नॉट बी अफेक्टेड बाय द नंबर ऑफ एक्टिव स्टेशन कनेक्टेड टू द नेटवर्क. नॉर्मली बैंडविड्थ जो आप प्रोवाइड कर रहे हैं वो जितने जितने यूजर्स ऐड होते जा रहे हैं आपको सबको वो सेम ही बैंडविड्थ प्रोवाइड करनी है. अब हमें ये चेक करना होता है कि अगर ये सेम बैंडविड्थ मुझे एटमोस्ट मैं कितने यूजर्स को प्रोवाइड कर सकती हूँ और मेरा वो कम्युनिकेशन हर यूजर के लिए, हर एक्टिव स्टेशन मीन्स ऐसा स्टेशन जो अभी करंटली कम्युनिकेशन में इन्वॉल्व है, वो उस पर्टिकुलर नेटवर्क को विदाउट एनी प्रॉब्लम यूज कर सकता है. तो दैट इज मच इम्पॉर्टेंट. देन मोस्ट ऑफ लैंस आर दैट यूजिंग शेयर्ड मीडियम. ऑल स्टेशन आर अटैच्ड टू अ कॉमन ट्रांसमिशन मीडिया एंड शेयर्स द फिक्स अमाउंट ऑफ टोटल बैंडविड्थ. द बैंडविड्थ शेयर्स फॉर ईच स्टेशन डिक्रीजेज व्हेन द नंबर ऑफ एक्टिव स्टेशन इंक्रीजेज. देन इज योर मल्टीकास्टिंग कैपेबिलिटी. इन मल्टीमीडिया एप्लीकेशंस देयर इज अ कॉमन नीड टू डिस्ट्रीब्यूट अ स्ट्रीम ऑफ और स्ट्रीम ऑफ मल्टीपल डेस्टिनेशन. फॉर एग्जाम्पल इन अ वीडियो कॉन्फ्रेंस द वॉइस एंड पिक्चर ऑफ अ स्पीकर नीड टू बी सेंड टू ऑल कॉन्फ्रेंस पार्टिसिपेंट्स लोकेटेड एट डिफरेंट साइड्स ऑफ द नेटवर्क. जब भी हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में बैठे होते हैं तो नॉर्मली हम एक साइड से ही बोल रहे हैं, हम अपने आवाज़ को डिफरेंट डिफरेंट पोजिशंस में या फिर डिफरेंट एरियाज में जो पर्सन पार्टिसिपेट कर रहे हैं आपकी इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में उस तक पहुँचाना चाहते हैं बिल्कुल सेम पिच में. इट इज़ ऑल्सो एन अ वेस्टफुल फॉर द सोर्स टू सेंड अ कॉपी ऑफ अ डाटा टू ईच डेस्टिनेशन वन बाय वन. अगर आपको एक ही चीज़ 10 जगह पहुँचानी है तो आप एक एक करके अगर 10 टाइम्स उसे सेंड करोगे तो इट इज़ जस्ट अ वेस्टफुल थिंग. और मोर ओवर इट इज़ वेरी स्लो बिकॉज योर नेटवर्क एक्सेस एंड ट्रांसमिशन टेक्स टाइम. सो वेन द नेटवर्क एक्सेस बैंडविड्थ इज़ वेरी लो, इट मे बी इम्पॉसिबल फॉर द सोर्स टू सेंड दीज डाटा इन अ रियल टाइम because the same data may be transmitted over same network links many times depending on the location of destination. Like for an example, when the source is responsible for sending data to destination 1, 2 and 3 and the same data are transmitted over the link 1 and 2. So, इसके लिए हमें एक solution provide करना होगा क्योंकि same data आपका 1, 2, 3 एक line में है और आपको data send करना है तो आप उस सेम नेटवर्क लाइन को बार बार एक्सेस करेंगे क्योंकि पहले आपने एक को सेंड किया देन आप किसी दूसरे को सेंड करें. लाइक पहले आपने टू के लिए मैसेज सेंड किया देन अगेन आपने थ्री के लिए सेंड किया तो पहले वो वन से टू तक जाएगा देन ओवर टेन सेकेंड को उसने दे दिया अपना मैटर जो उसे प्रोवाइड करना था. देन अगेन जब आपने थर्ड डेस्टिनेशन को मैसेज सेंड किया तो अगेन वो फर्स्ट सेकेंड एंड देन थर्ड पर रीच करके उस मैसेज को डिलीवर करेगा. सो इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है कि सोर्स जो है वो एक साथ एक ही गो में सभी के लिए डाटा को ट्रांसफ़र कर दें. तो नॉर्मली हम इस चीज़ को कहते हैं मल्टीकास्टिंग. इन मल्टीकास्टिंग ट्रांसमिशन द सेम डाटा डू नॉट गो थ्रू द सेम नेटवर्क लिंक मोर देन वंस रिजल्टिंग इन फास्ट एंड एफिशिएंट डाटा
ट्रांसमिशन, इसके अंदर मेन होता है कि हम डाटा को जो एक ही लिंक को यूज़ कर रहा है वो एक साथ उस लिंक को यूज़ करे और सबको वो पर्टिकुलर मैसेज को प्रोवाइड कर दे। लाइक इन दिस सोर्स आपका एक साइड है, डिफरेंट एक नेटवर्क को जिसके अंदर स्विच वन और स्विच टू हैं, डेस्टिनेशन उसके तीन हैं और तीनों डेस्टिनेशन ने ये सेम लिंक ही यूज़ किया है, तो हम एक बारी ही मल्टीकास्टिंग के थ्रू अपने मैटर को सेंड करेंगे और वो तीनों में एक साथ पहुंचेगा, डेस्टिनेशन वन एंड डेस्टिनेशन टू एंड थ्री विल गेट द सेम मैसेज एट द सेम टाइम। नाउ नेटवर्क फॉर मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन, द नेटवर्क टाइपोलॉजी विच आर सुटेबल फॉर मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन शुड मीट द फॉलोइंग रिक्वायरमेंट्स, एंड द रिक्वायरमेंट्स आर द इंडिविजुअल एक्सेस बैंडविड्थ शुड बी एट लीस्ट अ फ्यू मेगाबिट्स पर सेकेंड, द एग्रीगेट बैंडविड्थ शुड बी एट लीस्ट ऑफ द ऑर्डर ऑफ 100 मेगाबिट्स पर सेकेंड एट द लोकल एरिया एंड द हायर फॉर वैन, वैन मीन्स वाइड नेटवर्क एरिया, वाइड एरिया नेटवर्क। सेकेंड इज रिक्वायरमेंट इज द नेटवर्क शुड बी बेस्ड ऑन पैकेट स्विच्ड स्टैटिस्टिकल मल्टीप्लेक्सिंग इंस्टीड ऑफ द डेडिकेटेड सर्किट फॉर द एफिशिएंट शेयरिंग ऑफ योर नेटवर्क रिसोर्सेज। देन इज योर द नेटवर्क शुड प्रोवाइड थ्रूपुट, एरर रेट, डिले एंड गारंटीज टू योर एप्लीकेशन। अगर हम जो भी नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं उस नेटवर्क से हमें सबसे ज़्यादा से ज़्यादा थ्रू आउटपुट मिले, वो एरर रेट को कम करे, डिले को कम करे और मोर ओवर जो एप्लीकेशंस की परफॉर्मेंस है उसको गारंटी प्रोवाइड करे, तभी हमें उस नेटवर्क को यूज़ करना है अपनी मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन के लिए। नेक्स्ट इज योर द नेटवर्क शुड बी स्केलेबल इन टर्म्स ऑफ योर बैंडविड्थ, नंबर ऑफ यूजर एंड द डिस्टेंस कवर्ड, एंड लास्टली द नेटवर्क शुड हैव मल्टीकास्टिंग कैपेबिलिटी। ये सभी ऐसी रिक्वायरमेंट्स हैं जो एक नेटवर्क को मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन के लिए सूटेबल बनाती हैं। देन इन लैन कैटेगरी वी हैव सम नेटवर्क्स एंड द लिस्ट आर 10 मेगाबिट्स पर सेकेंड इथरनेट विच इज़ बेस्ड ऑन योर CSMA कैरियर सेंस मीडियम एक्सेस CD। देन नेक्स्ट इज 10 मेगाबिट्स पर सेकेंड टोकन बस, 4 और 16 बिट टोकन रिंग, 10 मेगाबिट्स पर सेकेंड FDDI एंड योर ATM LAN। ये ऐसे नेटवर्क्स हैं जो LAN कैटेगरी के अंदर इंक्लूड होते हैं और हम इन नेटवर्क्स को कैसे अपने ट्रांसफर में मींस मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन में यूज़ करते हैं, तो ये वो सारे नेटवर्क्स हैं। लाइक हर एक जो कॉमन लैंस है, अगर हम FDDI और ATM LAN को छोड़ दें, तो ये सब ऐसे हैं जो सपोर्ट करते हैं जनरल पर्पस मल्टीमीडिया एप्लीकेशन को। देयरफॉर द कॉमन लैंस एक्सेप्ट योर FDDI एंड ATM LAN आर नॉट सुटेबल फॉर योर मल्टीमीडिया कम्युनिकेशन, दे आर जस्ट टू सपोर्ट द जनरल पर्पस मल्टीमीडिया एप्लीकेशन। The FDDI reasonably fast and have features suitable for supporting some real-time communication so that they can use your multimedia LANs or MANs. ATM technology has been used in LANs and currently ATM LANs are mainly used to carry conventional computer data that are potentially suitable for your carrying multimedia data. Now, the following networks provide WAN services for your multimedia communication. Circuit switching ISDN, X.25, frame delay, switched multi-megabit data services, ATM networks. X.25 frame delay and SMDS are designed for carrying non-real-time data and cannot provide performance guarantees. Hence, they are not considered for multimedia communication. Your ATM is the network which promises to meet all the 5 requirements which are mentioned earlier in this session. And is potentially suitable for multimedia applications. Multimedia applications के लिए best suitable अगर हम WAN इन networks में से जो हमें WAN service provide करते हैं उनमें देखें तो आपका वो ATM network ही है जो आपका most suitable है multimedia communication के लिए। Now, layers and protocols. A service to the requesting applications is provided by a set of operations. Logically related services are grouped into layer according to your OSI reference model. OSI is your open service interconnection model. इस model के अंदर हमने अलग अलग layers बनाई हैं और layers को अंदर हमने जो services वो provide करते हैं, जो जो same सी service provide करते हैं उन्हें हम related services को group करके एक एक layer में बना के उन्हें just stack के way में arrange कर दिया है।
Then protocol is just which contain a set of rules which must be followed by your peer layers instances during any communication between two peers. It composed of your format and the meaning of the exchange data units. Now there are certain requirements. The first of all, audio and video data processing used to be bounded by a deadline or even defined by a time interval. The data transmission between both the application and transport layer interface of the involved component must follow within the demands which are concerning with your time domain. Then end-to-end jitter must be bounded. It is especially important for interactive application such as your telephone. जिसके अंदर दोनों persons का interaction involved है उसके अंदर end-to-end jitter is must be bounded. All guarantees necessary for achieving the data transfer within the required time span must be met. जो time span आपने उस particular data transfer के लिए assign किया है उसके अंदर ही आप उसे manage करें. It is very important. Next is your service provide mechanism for synchronizing different data streams or alternately perform the synchronization under available primitives implemented in another component. Then the multimedia communication must be compatible with the most widely used communication protocols and must make use of existing as well as your future networks. Then is your the communication of discrete data like text, graphics should be transmitted without any problem along with guaranteed audio and video transmission. And lastly, the actual audio video data rates vary strongly. So this lead to fluctuations of data rate which needs to be handled by the services. So ये ऐसी कुछ requirements हैं जब हम अपनी layers को design करते हैं multimedia communication के लिए, तो हम इन सब requirements को match करने के बाद ही उसे use कर सकते हैं अपने multimedia communication में. Now, this is your structure of OSI model. You can see in this we have 7 layers. Bottom is your physical layer. Physical layer जो determine करती है आपका transmission method of individual bits over your physical medium, and physical medium can be anything such as your fiber optics. Audio और video के लिए हम जो delay quantity होती है उसको minimize रखते हैं और एक relative high bandwidth को achieve करना होता है. Normally physical layer के अंदर जो transmission होता है it is in the terms of bits. Then comes is your data link layer. Data link layer provide the transmission of information blocks which are known as data frames, or we normally call them as frames. This layer is particularly responsible for accessing protocols to the physical medium and the error recognition and your flow control block synchronization. Basically in purposes ke liye hum ise use karte hain. Hamare jo networks favor karte hain multimedia transmission ko because they have the low error control at this layer. इस particular layer के अंदर बहुत कम हम errors introduce होते हैं because हम उन्हें controlled way में handle कर लेते हैं. Then is your network layer. Network layer transport information blocks, we call them as packets, from one station to another station. That transport may involve several networks. Therefore, this particular layer provides services such as addressing, inter-networking, error handling with congestion control and sequence of packets. Then comes is your transport layer. In this we have end-to-end communication and this provides you a process-to-process connection. Then is your session layer. In session layer, it guarantees the existence of connection during a session, and the type of session includes your point-to-point session, multicast sessions, means a connection to many destinations, same as your multicasting communication. Then comes is your presentation layer. In presentation layer, we abstract from different formats, your local syntax, and provide a common format. हर जगह से जो उन्होंने अपना अपना local syntax provide किया है, उन सब से लेना data और एक common format में provide करवाना. This is the task of your presentation, which is presentation layer, which is deal in data representation and encryption. And last layer is your application layer, that is it consider all the application specific services such as your FTP, that is your file transfer protocol. Next, ये आपकी वो सारी layers हैं और उनका description means application layer में हम user level की processing करते हैं और examples होते हैं इसके telnet, FTP, mail. And then presentation layer में हम main concentration हमारा होता है data representation में और उसके syntax में, और इसका example है आपका ISO presentation.
सेम सेशन के अंदर आप सिंक्रोनस पॉइंट एंड डायलॉग स्पिलिंग करते हैं, मीन्स जो डाटा ट्रांसफर हो रहा है वो अपनी सिंक्रोनसिटी को मेंटेन करके रखे. एग्जाम्पल फॉर दिस इज ISO सेशन ट्रांसपोर्ट, इट डील्स इन रिलायबल एंड टू एंड कम्युनिकेशन एंड इट्स एग्जाम्पल इज TCP, दैट इज ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, एंड द नेटवर्क लेयर विच इज अनरिलायबल मल्टी नोड नेटवर्क. लिंक इज डाटा लिंक लेयर, दिट इज रिलायबल अक्रॉस फिजिकल लाइन्स. एंड लास्टली इज योर फिजिकल लेयर विच इज अनरिलायबल वायर टेलीको लाइन, एंड एग्जाम्पल इज 802.x और T1. डू इट योर सेल्फ. फर्स्ट इज एक्सप्लेन OSI मॉडल, आपको इसके अंदर OSI मॉडल को एक्सप्लेन करना है. सेकेंडली एक्सप्लेन द टाइप ऑफ नेटवर्क स्केलेबिलिटी, कौन कौन से टाइप्स में आप नेटवर्क स्केलेबिलिटी को डिवाइड करते हैं, लाइक बैंडविड्थ, नंबर ऑफ यूजर, डिस्टेंस, आपको उन सबको इसके अंदर एक्सप्लेन करना है. थैंक यू. हैप्पी लर्निंग. वी लर्निंग.